3500 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फॉर्मेटेड स्विच की आईओएस इंस्टॉलेशन का प्रैक्टिकल करेंगे। मेरे पास इस वक्त जो स्विच अवेलेबल है कैटलिस्ट सीरीज़ 3560 यूई 48 पोर्ट स्विच है। इसमें इस वक्त आईओएस इंस्टॉल नहीं है, किसी किस्म का ऑपरेटिंग सिस्टम मौजूद नहीं है। इसको हम चेक कर सकते हैं। डायरेक्टरी फ्लैश। सबसे पहले इसके लिए जो रिक्वायरमेंट है उसको डिस्कस कर लेते हैं, जिसमें जो रिक्वायर्ड हार्डवेयर है वो हमारे पास होना चाहिए सिस्टम विद सीरियल पोर्ट, कंसोल केबल, स्विच और पावर सप्लाई, अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई होनी चाहिए। और एप्लीकेशन में जो हमारे पास जो हमारी रिक्वायरमेंट है वो हमारे पास आईओएस जो स्विच मॉडल के हिसाब से आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो भी स्विच आपके पास हो। एप्लीकेशन टेरा टर्म विंडोज़ 7 विद सिस्टम ड्राइवर, और जो बेसिक कमांड्स है वो ये आप इसको अपने पास नोट कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सिस्टम की कनेक्टिविटी वेरीफाई करते हैं। ये कंसोल केबल लैपटॉप की सीरियल पोर्ट में और स्विच की कंसोल पोर्ट में इस वक्त कनेक्टेड है, और स्विच हमारे पास ऑन स्टेटस में है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने स्विच का जो बार्ड रेट है वो चेंज करना है, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट 9600 होता है, 9600। इसको हम 115200 पे लेके जाएंगे। ये बार्ड रेट इंक्रीज़ करने का पर्पज़ ये है कि जब हम इसमें आईओएस ट्रांसफ़र करें सीरियल केबल के थ्रू तो हमें डाटा ट्रांसफ़र रेट ज़्यादा मिले। कमांड टाइप करूँगा मैं। इस कमांड को टाइप करते हुए आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि इसका जो सिंटेक्स है वो BAUD बार्ड आपने कैप्स लॉक में लिखना है, बड़ी अल्फ़ाबेट्स में। और 115200 ये लिखने के बाद हम लोग इसका बार्ड रेट चेंज कर चुके हैं। इस वक्त ये हमारे पास इसकी जो बार्ड रेट है वो इंक्रीज़ हो चुका है। अब हम टेरा टर्म के सेटअप में भी इसकी सीरियल का बार्ड रेट इंक्रीज़ करेंगे और स्विच को एक्सेस करेंगे। आईओएस जो कि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड की हुई है, आप देख सकते हैं। इसका जो नाम है आईओएस का वर्जन C3560 IP सर्विसेज K9-MZ.122-50.se1.bin बाइनरी फाइल है ये। इसका ये नाम हम कॉपी करेंगे और इसकी कमांड मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ ताकि बाद में इजी हो इसको टाइप करना। कॉपी एक्स मॉडेम कॉलन फ्लैश कॉलन, और जो ये फाइल नेम है जो यहाँ से मैंने कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ये फाइल नेम है। अब यही कमांड हम यहाँ से इसको कॉपी करते हैं और टेरा टर्म में इसको राइट क्लिक करके पेस्ट कर देंगे। और इसके बाद हम लोग सोर्स फाइल सेट करेंगे। फाइल ट्रांसफ़र एक्स मॉडेम और सेंड फाइल और सोर्स फाइल ओपन करेंगे।
ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डाटा सीरियल पोर्ट के थ्रू स्विच की iOS में कॉपी का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। iOS में कॉपी होना शुरू हो गया। ये हमारे 1.3% कॉपी हो चुका है और ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है। इस पे ऑलमोस्ट 40 to 50 मिनट्स लगने हैं इस प्रोसेस के कंप्लीट होने में। और जब ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद हम लोग जो कमांड यूज़ करेंगे वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। बाद में इसका बार रेट वापस रिवर्ट करना है जो कि हमने चेंज किया हुआ था 1150-200 पे। iOS कॉपी होने के बाद हमने ये कमांड इसको देनी है सेट बार 9600 और उसके बाद नेक्स्ट जो कमांड होगी वो बूट। इसके बाद हमारा स्विच नॉर्मल स्विच की तरह फंक्शन करना शुरू कर देगा इस iOS के कॉपी होने के बाद। कमांड में एक दफ़ा आपको दोबारा दिखा देता हूँ जो कि मैंने यूज़ की है इसके लिए। सेट बार रेट कॉपी एक्स मॉडेम फ्लैश और जो iOS का नाम है वो कॉपी करना है यहाँ पे। और iOS कॉपी होने के बाद iOS कॉपी कमांड देने के बाद आपने सोर्स फाइल बतानी है सिस्टम में और बार रेट चेंज करना है वापस 9600 पर और उसके बाद स्विच को बूट करेंगे। तो बूट करने पर हमारा स्विच नॉर्मल स्विच की तरह फंक्शन करना शुरू कर देगा। ये इस वक्त स्विच का जो स्टेटस है वो यहाँ पे इस तरह का नज़र आएगा और ये iOS कॉपी का प्रोसेस चल रहा है। थैंक यू।